पटना में पार्टी हो सभी दोस्तन के साथ, वो भी का हो चिकन और पराठा, साथ में पनीर पराठा भी गए। ये देखला सब लोग अपना भौकाली टाइट कर ले। हम आ गए खान सर के कोचिंग के सामने। ये आंटी रहतू ना पराठा लच्छा पराठा बनावे, तो देख लो सब अपन अपन भौकाली टाइट कर ले। मिल के अलाव मिल गया हमनी के चिकन पराठा बन के। ये रंगत तक बड़ा हैवी रहा, उठा के एक कर खींच लियो। टेस्ट भी वही लाजवाब रहा गाइज। टेस्ट कर लियो तो इतना मस्त, यो टेस्ट कर बड़ा मस्त बनल है। इ लोग के बन के मिल गया पनीर पराठा। इतना जल्दी मिला, इतना जल्दी धा सब खिंचियो दिला। पूछियो स्वाद कैसा न रही, एकदम बड़ा मस्त हो गया। ये आंटी से लियो रिव्यू लेवे। आंटी हंस के बोले तुमकी बहुत अच्छा बेटा लोग। तो लोग यही जन से हमने निकल के लिए आंटी हाई कलथुन वहाँ से निकल लिए। तो यही जन से हमनी के वीडियो हुई तो समाप्त गाइज। तो उन्हें लाइक शेयर सब्सक्राइब छोट भाई समझ के ज़्यादा से ज़्यादा करे गाइज।